अमरावती जिल्ह्यातील मारडी येथील एका भक्त महिलेवर तीन महिने अत्याचार करून मोबाईल मध्ये अश्लील चित्रफित बनवली या प्रकरणी महिलेच्या तक्रारीवरून कुर्हा पोलिसात गुरुदास बाबावर बलात्काराचा गुन्हा दाखल करण्यात आलाय आपल्या पतीला व्यसनाधीनतून मुक्त करण्यासाठी थी जबलपूर येथील चौतीस वर्षीय महिला दोन मे दोन हजार काही महिने आश्रमातच लागेल असे तिला सांगण्यात आले तिने आश्रमात राहण्याची तयारी देखील दर्शवली या दरम्यान तीन महिन्यांपर्यंत बोंधू बाबाने तिच्यावर सतत अत्याचार करून लैंगिक शोषण केले लग्नाचेही आमिष दाखवले आणि या दुष्कृत्यानंतर तो फरार झाला एक दिवस महिलेला मोबाईल मध्ये त्याने केलेल्या दुष्कृत्याची चित्रफीत दिसली तिने जाब करून धमकवली व दोन जानेवारीला तिला नागपूरला सोडून तो फरार झाला अमरावती रुरल घटक के स्टेशनच्या अंडरने पच्चीस जानेवारी एक आर दाखल किया गया है जिसमें एक चौतीस वर्ष की महिला जो है उन्होंने अपने गुरुदास बाबा उर्फ सुनील कावलकर जो 47 सेवन ईयर्स के हैं इनके खिलाफ में आरोप किया है बलात्कार का उसके ऊपर में गुना हमने दाखिल किया है आरोपी जो है वो अभी फरार है उनको हम ढूंढ रहे हैं वरना तपास जो है शुरू हो गया है तपास चालू है एंड इसके आगे बाकी जो-जो मुद्दे जैसे-जैसे हमारे सामने आएंगे उसके ऊपर में हम अपनी तरफ से कार्रवाई करेंगे ये मैटर बहुत ही गंभीर है फरियादी जो पीड़ित महिला है उनका ऐसा आरोप है कि आरोपी ने जो है इनका आपस में कुछ अश्लील वीडियो वगैरह रिकॉर्ड करके आरोपी के मोबाइल में रखा है ऐसा उन्होंने आरोप वगैरह किया है पुलिस हमारी तरफ से हम इस चीज़ को वेरीफाई भी कर रहे हैं और क्योंकि अभी तक आरोपी हमारे काबू में नहीं है इसी वजह से ये जो संबंधित मोबाइल फोन जो भी है आ, वो भी हमारे हाथ अभी तक लगा नहीं है आरोपी को अटक करना इम्पोर्टेंट है और साथ में उसके यहाँ पे जो भी ऐसा कुछ वीडियोस या फोटोज वगैरह ऐसा कुछ है तो उसको भी जल्द से जल्द हम जब्त करके एक तो उसको गुने के उसमें एविडेंस की तरह तो हम यूज़ करेंगे ही साथ में ये किसी और इसके लिए यानी सर्कुलेट ना करे जैसा हम वो भी कोशिश करेंगे Hey uh, uh, यानी ये भी एक गंभीर मुद्दा है यानी आरोपी को ना अटक करना दिस इज आल्सो वेरी सीरियस मैटर तो इस मुद्दे को मैं भी देखूंगा एंड uh, एक बार uh, ये जो आरोपी है एक बार हमारे ताबे में आ गया तो इनके ऊपर में जो भी प्रीवियस रिकॉर्ड uh, uh, जितना भी रहेगा उसके ऊपर में भी कार्रवाई हो ऐसा मैं करूंगा काही महिन्यांपूर्वी आज धुंदू सुनील कावलकरने समस्या सोडवित असल्याचा व्हिडिओ जारी केला होता त्याबाबत चौकशी होताच चार धामच्या महिलेवर अत्याचार करून तो, अत्या तो पुन्हा फरार झालाय पहिल्या प्रकरणातच अंधश्रद्धा निर्मूलन कायद्याअंतर्गत गुरुदास बाबावर गुन्हे दाखल करण्यात आले होते तेव्हा त्याच्या मारडी आश्रमातून पुन्हा पोलिसांनी अटक का केली नाही असा प्रश्न त्यांना वर्षांपासून गोंदू कारनामे करणारा सुनील कावलकर यावर या अगोदर या देखील तक्रारी दाखल झाल्या होत्या पण पोलिसांनी त्याला काही अटक केली नव्हती आता गुन्हा दाखल झाला पण अटक कधी होणार याचं उत्तर पोलीस विभाग